कई लोग ये मानते हैं कि स्पेस में कोई आवाज़ नहीं होती, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं ही दोस्तों। स्पेस में साउंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के फॉर्म में होती है और इन्हें रेडियो वेव के जरिए सुना जा सकता है। तो चलिए सुनते हमारे सोलर सिस्टम के कुछ प्लैनेट्स की आवाज़। नंबर 1 सन। नंबर 2 मर्क्यूरी। नंबर 3 वीनस। नंबर 4 मार्स। नंबर 5 अर्थ।